बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट। बात्या मांडोसर प्रभाव टिके दुर्बल होगा पर पुणी बंगोपसागर दाना बांधुची आउ एक लघुचाप। पुणी बात्या नहीं पूर्वानुमान एपटे आगक पुणी बढ़ शीत हाड़भंगा शीतर थरब सारा ओडिशा। सेपटे लघुचाप प्रभाव में पुणी बर्षिब प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। हेलो फ्रेंड्स, मु शक्ति आप देखुंत आज ताजा खबर। तेज यहाँ संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु। जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब कराती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे तमिलनाडु और आंध्र रे प्रकोप रे दुर्बल हला मांडोस। विभिन्न स्थान रे 6 मृत, हजार हजार लोक प्रभावित। सामुद्रिक बात्या मांडोस तमिलनाडु उपकूल रे भूभाग को प्रवेश करिया परे प्रकोप करिथिला। तेबे बात्या मांडोस प्रभाव में उभय तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश रे भीषण वर्षा सांगक तोफान रचिथिला। तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश रे तोफान जोगु अन्य 6 जनकर मृत्यु होइथिबा बेले अनेक स्थान रे बड़ बड़ गछ उपुड़ी पड़िबा सह विद्युत खुंट प्रभावित होइछे। तेबे क्रमशः सामुद्रिक बात्या मांडोस दुर्बल हेबा सह लघुचाप क्षेत्र में परिणत होइछे। आईएमडी अनुसार गत 6 घंटे मांडोस पश्चिम दक्षिण पश्चिम दिग को गति करी दुर्बल हेबार लगिछे। घूर्णिबात्या प्रभाव में गत शनिवार दिन आंध्र प्रदेश तिरुपति जिले में सर्वाधिक 258 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होइछे। आईएमडी अनुसार मांडोस प्रभाव में आंध्र प्रदेश सहित तमिलनाडुर अनेक अंचल में भीषण वर्षा सांगक तोफान रचिथिला। तेबे पाग खराब जोगु चेन्नई विमानबंदर में 10 रु अधिक उड़ान बातिल कर जाइथिला। घूर्णिबात्या मांडोस आंध्र प्रदेश में हजार हजार लोके प्रभावित होइछन्ति। तेबे वर्षा जोगु राज्यर विभिन्न जिले में 4647.4 हेक्टर जमी रे धान फसल नष्ट होइता बेले 532.68 हेक्टर जमी रे पनीपरिबा चाष उजुड़ी जाइछे। या छड़ा 170 रु घर अधिक क्षतिग्रस्त होइछे। राज्य में कौन प्रकार अप्रिय घटनार मुकाबला लगी एसडीआरएफ 140 और एनडीआरएफ 95 जवान को मुतयन कर जाइछे। आउ सेपटे आज राति सुधा आउ एक लघुचाप नहीं संभावना। तेबे 13 तारिख अर्थात आज राति सुधा एक लघुचाप सृष्टि हेब। बर्तमान उत्तर अभ्यंतरीण तमिलनाडु संलग्न दक्षिण अभ्यंतरीण कर्णाटक रे एक घूर्णिबलय रही। यह घूर्णिबलयटी उत्तर केरल और कर्णाटक उपकूल में प्रवेश करिबो और यह प्रभाव में एक लघुचाप सृष्टि हेब। तेबे आज राति सुधा लघुचाप सृष्टि होगा नहीं पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करियो बोली पानीपाग केन्द्र पक्षरु कहुଯାଇଛି। अन्यपटे बात्या मांडोस प्रभाव में राज्य में शीतर प्रकोप ह्रास होइछे। राज्य को आसुवा जलीय बाष्पपूर्ण वायु प्रभाव में शीतर प्रकोप कमिछे। धीरे धीरे यही वायु दुर्बल होगा सहित पुणी थे राज्य को ठंडा शुष्क वायु प्रवेश करिबो। एही वायु प्रभाव में पुणी तापमात्रा ह्रास पाइबो। पानीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आसंता 3 दिन मध्य राज्य में विशेष तापमात्रा परिवर्तन होबार संभावना नथिबा बेले यहाँ पर 2 रु 3 डिग्री पर्यंत तापमात्रा ह्रास पाइबो, जहाँद्वारा वर्तमान तुलन में शीतर प्रकोप वृद्धि हेब। गत 24 घंटे सुंदरगढ़ में राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 13 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर जाइछे। तबे एथला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आग को नुआ अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत रही जय जगन्नाथ।